डीटीएच एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक होम थिएटर है। अगर पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें, साथ ही वीडियो को पूरा देखें और लाइक शेयर और कमेंट भी जरूर करें। आपको ये होम थिएटर है, इसके अंदर प्रॉब्लम है साउंड नहीं आ रहा है, तो एक बार इसकी वायरिंग को चेक कर लेते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसमें आईसी का प्रॉब्लम है या फिर आउटपुट नहीं दे रहा है। सप्लाई चालू है, सप्लाई सभी के आ रही है, सप्लाई का कोई इशू नहीं है इसके अंदर। इसके सबसे पहले बास को चेक करते हैं कि बास के ये अंदर जो स्पीकर लगा हुआ है इसके अंदर बिल्कुल ही आवाज़ नहीं है। कम से कम लाइट चालू करते हैं तभी भी हल्की सी भी आए, लेकिन नहीं आ रही है। इसका बास भी नहीं बजा, चालू है सप्लाई इसकी, लेकिन बास का साउंड भी बंद है। इसको एक बार चेक करेंगे कि वास्तव में क्या हुआ इसके अंदर। एक बार चेक कर लेता हूँ इसको पूरा का पूरा। तो ये बास का कनेक्शन दे देता हूँ। यहाँ पे हमिंग नहीं है, सप्लाई चालू है इसके अंदर इस टाइम में, लेकिन हमिंग नहीं है। और इसकी सप्लाई देखो, ये दो टूटर की है जो साइड में बसते हैं, तो इसकी सप्लाई यहाँ आ रही है। तो यहाँ पे चेक करूँगा ये कौन सी आईसी है। ये भी बंद है। यहाँ पे कनेक्शन आ रहा है, इसको चेक कर लेता हूँ। ये चालू है, एक आईसी चालू है, इसकी दूसरी देख लेता हूँ। ये आईसी भी चालू है, देखना, यानी ये आईसी मिस्टेक है इसकी। इसको भी चेक कर लेता हूँ। ये दो आईसी चालू है, इसका कनेक्शन यहाँ घूम के यहाँ आ रहा है, तो इसको एक बार बंद कर लेता हूँ। यहाँ से ये स्पीकर का वायर है, इसको भी चेक कर लेता हूँ कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम की वजह से हो रही थी। ये सप्लाई है इसके पास वाली है, यानी एक यहाँ लगा देता हूँ। एक मिनट सप्लाई बंद कर देता हूँ। पहले कंफर्म करना है आपको आईसी कितनी चालू है। यहाँ आप कनेक्शन करके आप टेस्टिंग करोगे तो आपको हमिंग की आवाज़ आएगी, तो उसके अंदर आपको पता लग पाएगा कि भाई सेट कौन सा चालू है। ये 5 वाट की सप्लाई है और ये स्पीकर का, ये वूफर का कनेक्शन है। इसका वूफर चालू नहीं है। स्पीकर खराब है या इसकी आईसी डैमेज है, ये पता लग पाएगा। ये आईसी बंद है एक, ये यहाँ से कनेक्शन है, देखो ये 5 वाट की सप्लाई जा रही है अंदर आगे का बोर्ड के लिए, यूएसबी बोर्ड के लिए, और ये हो इसकी सप्लाई है। तो इसको एक बार खोल देता हूँ मैं यहाँ से। ये ऐसी बंद है आपकी एक, इसको ओपन कर देता हूँ मैं। कुल मिला के एक आईसी खराब है इसकी। इसको निकाल देता हूँ। आपके पास सोल्डर विक हो तो सोल्डर विक से निकाल देना है, क्योंकि इसकी पिंटे टूटने का डर रहता है, इस बात का ध्यान रखें। इसके साथ में भी आपको अगर सोल्डर ये बीट है उसका भी कॉम्बिनेशन, अगर 25 वोल्ट का होगा तो बहुत मुश्किल से निकलेगा। 35 वोल्ट का जहाँ तक हो तो यूज करना चाहिए आपको। ये 20-30 आईसी है, ये बाहर निकली है, ये बंद है, इसकी जगह दूसरी लगाएंगे। 20-30 आईसी है, ये इसके नंबर है, आपको दिखा दिया होगा। ये भी 20-30 आईसी है।
ये हीट सिंक लगा देता हूँ ताकि हीट सिंक के जो ये पेस्ट है ये ज़्यादा ऐसी हीट नहीं होए, इसके लिए मैं लगा देता हूँ। ये पेस्ट है, आपके पास में भी हो तो पेस्ट का यूज़ करना चाहिए, ताकि क्यों साउंड बजेगा तभी ये गर्म ज़रूर होगी, तो इससे कम गर्म होती है। इस बात का ध्यान रखें। आपके पास हर टेक्नीशियन के पास में ये चीज़ तो होनी चाहिए, ताकि ज़्यादा हीट होने वाली चीज़ें के ऊपर ये ज़रूर लगानी चाहिए आपको। इससे आईसी के नंबर है 2030। इसके अंदर ज़्यादा ये ऐसे बोर्डों के अंदर 2030 आईसी का ही काम में लिया जाता है। कोई अलग अलग आईसी लगी होती है, लेकिन इसके अंदर मिनिमम यही है। ऐसे बोर्ड है उसके अंदर यही आती है। सही से एक बार इसको टाइट कंप्लीट कर ले। एक बार सोल्डिंग कर लेता हूँ मैं इसकी। आपको सोल्डिंग करते हुए उस टाइम का ध्यान रखें कि भाई आपस में पिंटे मिले नहीं। आपस में अगर सोल्डर मिल गया तो आपको ध्यान ही नहीं रहेगा, तो या फिर सोल्डर विक का कोई तार तो पीछे नहीं रह गया। एक बार सप्लाई देख के चेक कर लूँ ताकि सही से पता लग पाएगा। सप्लाई मैंने दे दी है, हमिंग नहीं आ रही है, तो ये पास में जो बाहर का स्पीकर है उसके अंदर लगाऊंगा। कई बार ऐसा होता है कि स्पीकर भी ख़राब होता है। मैंने पहले इसको बाहर से स्पीकर लगा के भी देखा है, तो उसके अंदर भी हमिंग नहीं आ रही थी, तो बाहर से स्पीकर लगा के चेक करूँगा। कई बार ऐसा होता है कि आपको गलतफहमी के चक्कर में ऐसी बदल देते हैं। इसके लिए आपको कंफर्म करना पड़ेगा कि इसके अंदर ऐसी ख़राब है कि नहीं है, नहीं तो यह बाहर से आपको एक स्पीकर लगा के भी चेक करना है ताकि कंफर्म हो जाए। कई बार स्पीकर भी ख़राब मिलता है। अभी भी हमिंग क्या कारण है, आ रही है, हल्की सी आ रही है। इसका एक बार चीज़ चेक करना पड़ेगा क्या है। देखिए हमिंग आ रही है, यानी हमारा सेट ये ऐसी ओके हो गया है, चालू है ये इस टाइम में। ये तीनों ये ऐसी अभी कंप्लीट है। इसके साथ में एक ये ख़राब है, ये देखो पूरा बेंड कर दिया है, ये वर्किंग में नहीं है, तो इसको बाहर निकालूंगा क्योंकि ये मोबाइल पे चालू करेंगे, तो इसको बाहर निकाल देता हूँ मैं। इसकी जगह दूसरा पड़ा मेरे पास में, वो लगा दूंगा। ये ऑडियो इनपुट पिन है, ये सॉकेट ख़राब है, तो इसकी जगह दूसरा लगा देंगे। यहाँ पे अगर मोबाइल से भी इनपुट कर सकते हो ऑडियो, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको। सोल्डर विक या पंप से भी निकाल सकते हो। इसकी पिन टूटे नहीं, इस बात का पूरा ध्यान रखें आप। पिन टूटेगी तो वापस पीसीबी के ऊपर ये सही से फिट नहीं हो पाएगा, ये प्रॉब्लम हो जाती है। ये सिर्फ बेंड हो गया था, इसी कारण से ये प्रॉब्लम हो रही थी। दोनों साइड ये ख़राब कर दिए, ये पूरा बेंड है। इसकी जगह में ये मेरे पास में पड़ा है, ये लगा देता हूँ। पिंटों को स्याप करें ताकि सही से ये लग जाएगा। अगर पिंटें स्याप नहीं होगी तो ये अंदर नहीं आएगा, इसका ध्यान रखें आप। सोल्डर विक से आप पिंट स्याप कर ले ताकि आसानी से लग जाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और पीछे से सोल्डिंग कर ले, अच्छे से सोल्डिंग कर लेना है इसको। इसका सेम टू सेम ही है, दूसरा कोई अलग नहीं है ये। क्योंकि अलग लगाएंगे तो इसके पीछे जो स्क्रू है वो लगेगी नहीं, इसको सेम ही लगाना है आपको। ये इनपुट है, ये इनपुट हो गया। अभी इसको मोबाइल चलाने के लिए थोड़ा इजी रहेगा। एक बार यहाँ से चेक करेंगे कि हमारा काम कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ। एक बार सप्लाई दे देता हूँ वापस। सप्लाई लगाने के बाद में पता लग पाएगा। सप्लाई दे दिए, इसको स्लॉटिंग भी करना पड़ेगा। आगे मोड है ना, वो चेंज करना पड़ेगा। इसके मोड के स्विच भी खराब है, तो ये सब चालू है, ये हमिंग चालू है इसके अंदर। इसको एक बार चेक कर लेता हूँ पहले। हमारा सेट ओके है, एकदम कंप्लीट है। आप इसकी साउंड सुन सके हो।
आपको वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ ही इतने टाइम आप हमारे साथ बने रहे उसके लिए खूब खूब धन्यवाद। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें।